खांसी के लिए कोई गोली ले लूंगा, ठीक हो जाएगी। कोरोना महामारी के चलते खांसी, जुकाम और बुखार को हल्के में ना लें। बिना डॉक्टरी परामर्श के किसी भी दवाई का सेवन ना करें। कोरोना से संक्रमण के प्रमुख लक्षण बुखार, जुकाम और खांसी होती है। यदि आप में इनमें से कोई भी लक्षण है तो तुरंत अपने नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र पर अपनी जांच करवा लें या प्रदेश की हेल्पलाइन नंबर 104 पर संपर्क करें। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन हिमाचल प्रदेश द्वारा जनहित में जारी।